दोस्तों आज हम आपको बताते हैं कि देशी तरीके से दारू कैसे बनती है और वो भी गुड़ से तो दोस्तों सबसे पहले आप एक सिलेंडर लेजिए गैस वाला और एक पतीला होना चाहिए आपके पास और आएए उसके बाद देखते हैं कि कैसे क्या करते हैं आपको सबसे पहले 5 किलो गुड़ लेना है और गुड़ को बारीक बारीक महेन महेन टुकडों में जो है काट करके और इस तरह के जो है 15 लीटर के बाल्टी में जो है इस तरह के 15 लीटर के जो है आपको एक बाल्टी गुड़, गुड़ को छोटे छोटे टुगड़ों में इतने इतने टुगड़े करकर, उसमें काट करके और इस तरह की जो आपकी बाल्टी होगी, अभि इसको धट देते नहीं, इसमें कुछ पड़ जाएगा, तो इस तरह की बाल्टी में जो है, आप उसको देख सकते हैं आप बालटी ये 15 लीटर की है तो इस तरह के उसमें पानी भर के 15 लीटर पानी में 5 किलो गुड जो है आप डाल देंगे सबसे पहले और इसको जो है आप डाले रखेंगे और इसमें जो है ये आप देख सकते हैं इष्ट होता है ये इष्ट डालेंगे इसके अंदर जो है इतना सा इष्ट पाउडर आता है उसको आप डाल देंगे और डालने के बाद में उसको जो है आप एक इस तरह से जो है आप अच्छी के मदश से ये आप उस पाउडर को ऐस अब हम लोग तुकड़े इतने हमने बताया आपको काटे हैं आप उसको जो है गुड़ के टुकड़ों को इसमें जो है उडेल देंगे कहने के मतलब इस बाल्टी में भर देंगे और इस बाल्टी में जो है गुड के टुकुडों को भर करके तीन दिन तक जो है हम लोग इसी में जो है टुकुडों को डाले रखेंगे तीन दिन बात जो है जैसा भी उसको जो है हमको फिल लगे का हमने आपको बताया कि गये सिलेंडर लगे गए और आपके पास कूकर होना चाहिए तो अगला वीडियो में आपको बताऊंगा कि आगे कैसे आपको करना है क्या करना है तो अभी तीन दिन तक इसको हम ऐसे पैक रखेंगे इसमें गुड़ डालके और गुड़ इसमें पेंद से दारू बनती है और सुथ और प्योर दारू बना सकते हैं आप गाउं में हम आपको बता दें कि गाउं में जो है दारू खूब पी जाती है लेकिन जो है गाउं में ही क्या सहरों में भी खूब पी जाती है तो इसकी खपत खूब जादा है लेकिन इस समय जो है ना मिल प बता ही है जैसे जैसे आपको ऐसे करना है इस तरह के बाल्टी में 15 जो है लीटर पानी भर करके और इसमें 5 किलो गुड़ और इस्ट पाउडर आपको पंसारी की दुगान पर मिल जाएगा वहां से ले करके इसमें डाल करके गोल के ऐसे बंद करके रख देंगे इसको अब ब दोस्तों फिर सस्क्राइब कर लीजिए यूटूब चैनल को और हम बताएंगे एगले वीडियो में आगे कैसे क्या बनता है तब तक के लिए आप देखते रहे हैं जैहिन जैभारत